दोस्तों ये है हमारा बॉक्स जैब ट्रांसफॉर्मर का, और ये एक RGB कीबोर्ड है, गेमिंग कीबोर्ड भी कह सकते हैं इसे। और इसके जो स्पेसिफिकेशंस है वो सारे आपकी स्क्रीन पे है। 3200 dpi, हाई रेजोल्यूशन सेंसर, गोल्ड प्लेटेड और बी ब्रेडेड केबल, जो कि इसकी बहुत अच्छी बात है, जिससे कि आपकी केबल टूटेगी नहीं। तो चलिए करते हैं इसको अनबॉक्स, तो देखते हैं डब्बे में क्या निकलता है। तो ये है हमारा कीबोर्ड जो कि एल्यूमिनियम का है, और इसके साथ ही इसके मैनुअल है जो इसको यूज़ करने के लिए होते हैं। बेसिकली ये पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हैं, लेकिन कोई ज़्यादा खास नहीं होती है। तो ये हमारा कीबोर्ड है जो कि फुल्ली एल्यूमिनियम से बना है, कीज को छोड़ के। ये हमारा माउस है जिसके साथ मेरे साइड में 2 बटन दिए गए हैं, बैकवर्ड और फॉरवर्ड के लिए। इसका मटेरियल काफ़ी अच्छा है, अंदर से एल्यूमिनियम है। ये हमारी केबल है जो कि USB गोल्ड प्लेटेड के साथ आती है, और ये ब्रेडेड केबल है। इसके कीज काफ़ी अच्छे हैं, स्मूथ है, जिससे आपका गेमिंग का कार्यक्रम अच्छा लगेगा। और ये है हमारा कीबोर्ड, ये बिल्कुल ही शार्प है साइड से, इसके कॉर्नर्स ये मतलब बहुत प्रीमियम लुक है। 1200 रुपये के अंदर बहुत अच्छा है दोनों, माउस भी और कीबोर्ड भी। ये देखिए 104 कीज के साथ आता है, RGB लाइट के साथ आता है, ज़ेब्रानिक्स की प्रिंटिंग है नीचे, और काफ़ी हैवी है। इसका वजन 500 ग्राम्स है। इस साइड में LED है नंबर कैप्स के लिए। ये पीछे की तरफ इसके 2 स्टैंड दिए गए हैं, जो कि एक बड़ा स्टैंड है और एक छोटा स्टैंड है, जिससे आप एडजस्ट कर सकें। ये